नमस्कार, आप देख रहे हैं स्वराज टीवी 24। मैं हूं गुड़िया। मध्य प्रदेश के शिवपुरी में आपकी आवाज राष्ट्रीय संगठन का एक पौधा आजाद के नाम कार्यक्रम संपन्न। चंद्रशेखर आजाद की प्रतिमा पर दीप प्रज्वलित कर मनाई आजाद की जयंती। आइए देखते हैं शिवपुरी से हमारे संवाददाता कपिल धाकड़ की रिपोर्ट। सामाजिक रचनात्मक एवं देश प्रेम को समर्पित आपकी आवाज राष्ट्रीय संगठन के तत्वाधान में क्रांतिकारी शहीद चंद्रशेखर आजाद की जयंती पर एक पौधा आजाद के नाम कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि पिछोड़ एसडीएम जेपी गुप्ता उपस्थित रहे। कार्यक्रम का शुभारंभ शहीद चंद्रशेखर आजाद की प्रतिमा पर माल्यार्पण एवं दीप प्रज्वलित कर किया गया। उसके बाद एसडीएम साहब ने संगठन के युवाओं के साथ खनियाधाना में स्थित चंद्रशेखर आजाद की कर्मभूमि सीतापाठा में 21 पौधा अंकुर अभियान के तहत लगाए और उसको संरक्षित करने का संकल्प युवाओं के साथ लिया और युवाओं से एवं नगरवासियों से अनुरोध किया कि सभी मिलकर पौधारोपण करें, जिससे कि आने वाली पीढ़ी को एक प्राकृतिक और स्वच्छ माहौल प्राप्त हो सके। एक पौधा आज़ाद के नाम से आज आपकी आवाज़ द्वारा चंद्रशेखर आज़ाद की जयंती पर हमने कार्यक्रम रखा था और सभी युवाओं से हम लोगों ने आह्वान किया था कि आज़ाद के नाम एक पौधा श्रद्धांजलि के रूप में लगाएं, ताकि विगत समय में जो हमने ऑक्सीजन की कमी जो सब लोगों ने देखी, जो महामारी के समय, कोरोना के समय जो हम लोग एक महामारी से जूझे, इससे सभी लोगों को समझ में आया कि ऑक्सीजन की कितनी ज़रूरत है। तो उसी उपलक्ष्य में हम सभी युवाओं से अनुरोध करते हैं कि सभी लोग एक पौधा अपने जीवन काल में लगाएं और न केवल लगाएं, उसको संरक्षित करें, उसको बड़ा करें। ये आपकी जिम्मेदारी है। आओ, सांसें हो रही हैं कम, आओ पेड़ लगाएं। इस अवसर पर खनियाधाना सीएमओ हरिराम यादव, खनियाधाना तहसीलदार गोविंद सिंह ठाकुर अपनी पूरी टीम के साथ एवं युवा आगाज आपकी आवाज संगठन के अनेक सेवादार उपस्थित रहे। लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहे स्वराज टीवी 24 के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें, ताकि लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचता रहे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।